ये है मेरे दोस्तों दुनिया की सबसे छोटी वॉशिंग मशीन। देखने में तो ये सिर्फ एक टॉय जैसी लग रही है, लेकिन क्या ये वाकई कपड़े धो सकती है? आओ टेस्ट करते हैं। बॉक्स के अंदर इस मिनी टरबाइन के साथ एक छोटा सा सक्शन कप भी मिलता है, जो इसके बैक साइड पे ऐसे लग जाता है और इसकी यूएसबी केबल ऑलरेडी अटैच है। मतलब पावर बैंक हो या नॉर्मल यूएसबी अडेप्टर, दोनों से इसे चला सकते हो। अब बाल्टी में पानी भरते हैं, थोड़ा सा कपड़े चमकाने वाला डिटर्जेंट डालते हैं। अब इसी सक्शन कप की मदद से इस टरबाइन को बाल्टी के बॉटम पे अच्छी तरह चिपका देते हैं। ये देखो भाई, ऑन करते इस टरबाइन ने पानी को बिल्कुल वॉशिंग मशीन की तरह घुमाना शुरू कर दिया। अब इसमें सॉक्स, अंडरगारमेंट्स या छोटे मोटे कपड़े डालकर इजीली वॉश कर सकते हैं। अगर तुम ट्रैवल पे हो या सिर्फ छोटी मोटी वॉशिंग करनी हो तो ये वहाँ काफी काम आ सकती है। ऐसे ही नए और यूनिक प्रोडक्ट्स के रियल टेस्ट देखने के लिए फॉलो कर लो।